Department Public Enterprises, revenue from operation. Last year, our revenue from operation was about 39,000 crore. So they had given us the ambitious target of 47,000 crore for revenue from operation, and we have been able to overachieve it by our revenue from operation stands at 47,146 crore. This MOU is signed between REC and PFC. PFC is our holding company, but this MOU is ultimately finalized by Department of Public Enterprises. This is one of the parameters of the annual MOU which we sign under the supervision of Department of Public Enterprises. The MOU with PFC? Yes. In fact, last week we were in Rotterdam attending this World Energy Congress, and we had the opportunity to interact with the world leaders and the investors and the developers which had come for the development of green hydrogen and green ammonia. World over, the research and development is going on to bring down the cost of green hydrogen. Since it is very difficult to, there are safety related issues with regard to storage and transportation of green hydrogen. That's why industry has thought that it would be better to convert green hydrogen to green ammonia. It is easier to transport and store green ammonia. Right now, the cost of production of green hydrogen is coming around $5 to $6 per kg. There, this is the real technological challenge, and all the countries which are taking active participation in the energy transition world over, they are coming together. They talk about technological coalition which will attempt to bring down the cost of production of green hydrogen to about $1 per kg. That is the target. Like, you must have observed that when solar energy was introduced in the country, that time the tariff was as high as 16 rupees, 17 rupees per unit. Now you see the solar oil is the cheapest. It is costing only 2.5 rupees per unit. So similarly, when the scale of operation of green hydrogen, green ammonia increases, the cost will definitely come down. The improvement in electrolyzer technology will help in bringing down the cost. And we are quite hopeful. There are other green hydrogen, green ammonia projects in the pipeline which we are actively considering. And more of such green hydrogen, green ammonia projects are in the pipeline, because world over there is huge demand of green ammonia. A lot of in fact, City Power had led this delegation to World Energy Congress in Rotterdam. There they had deliberated that European countries, Germany, Italy, Sweden, they're all interested to import green ammonia from India. Similarly, interest has been shown by Japan. There are other countries who are willing. Now, Government of India has launched this green hydrogen mission, and I am quite sure that the entire ecosystem of green hydrogen and green ammonia will get a boost by the proactive policies being initiated by Ministry of Renewable Energy and as well as Ministry of Power, Government of India. Now, coming to e-mobility related issue, so far we have sanctioned about 10,000 electric buses, and we are targeting to sanction about 50,000 electric buses along with the associated charging infrastructure. And these electric buses are coming in the metropolitan region, particularly those cities having population of more than 40 lakh actually. So we have already identified about 10-11 cities where these electric buses are going to become more prevalent. There we are planning to finance not only original equipment manufacturer OEMs, but also the operators of electric buses. Outstanding loan to private sector is only about 10%. 90% is to the state utilities. But as I told you that our ambition is to increase our renewable energy portfolio. Renewable energy projects are coming in mostly in private sector. As the share of renewable energy business increases, our loan to private sector will also increase. From 10%, which is at present 10%, it will increase to about 30% by the year 2029-30. Last time I had mentioned that initially we had 36 project stress assets, 17 had already resolved and 19 were in the process of resolution. So we have been able to resolve Lanco Markantak now. Bhatreshwar is in the final stage. Nagai is also in the final stage.
and Tanks Energy has already been resolved. Now, about 9 projects are heading towards liquidation, for which we have already made 100% provisioning. And for that, we already carried out. जैसा आज हमने अपने रिजल्ट प्रस्तुत किए आप सभी लोगों के समक्ष, विगत वर्ष में 23-24 में आर ई सी की परफॉर्मेंस कई मापदंडों पे बहुत अच्छी रही है। इस साल में गए साल में हमने 358,000 करोड़ के सेंक्शन किए नए प्रोजेक्ट, और ये जो नए प्रोजेक्ट सेंक्शन किए हैं बहुत डिफरेंट सेक्टर्स में हैं, जनरेशन में है, ट्रांसमिशन में है, डिस्ट्रीब्यूशन में है, रिन्यूएबल में है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स में है, ई मोबिलिटी में है, रिन्यूएबल की डिफरेंट टेक्नोलॉजीज है, पावर पम्प स्टोरेज प्रोजेक्ट्स में है। तो हमने वैरायटी ऑफ सेगमेंट में बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट्स हम लोगों ने इस साल में सेंक्शन किए। इसके साथ साथ हमारा डिस्पर्समेंट भी इस साल में हाईएस्ट एवर डिस्पर्समेंट है, और साथ ही जो प्रॉफिट है जो कि हमारे बिजनेस के साथ ही देखते हैं वो भी हाईएस्ट एवर है। 14,000 करोड़ के आसपास हम लोगों ने इस पूरे साल प्रॉफिट की है। सालाना का जो हमारा रिजल्ट है वो मैं बता देता हूँ। हमने टोटल सेंक्शन 358,000 किए, हमने टोटल डिसबर्समेंट 268,000 किए, दोनों ही अब तक के सर्वश्रेष्ठ हमारे नंबर हैं। रिन्यूएबल सेक्टर में हमने 136,000 करोड़ से ज़्यादा के प्रोजेक्ट हमने सेंक्शन किए, जबकि हमने इससे पिछले साल में मात्र 21,000 करोड़ के किए थे। तो जो हम कह रहे हैं कि हम रिन्यूएबल एनर्जी को आगे बढ़ाएंगे और अपना पोर्टफोलियो में रिन्यूएबल एनर्जी को और फर्दर सेंक्शन और फर्दर डिस्पर्स करेंगे तो कर भी। इसके अलावा हमने सोलर में करीब 20,956 करोड़ के हमने प्रोजेक्ट सेंक्शन किए, मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग के 51,000 करोड़, लार्ज हाइड्रो वो हमने करीब 32,000 से ज़्यादा करोड़ के प्रोजेक्ट हमने सेंक्शन किए। पम्प स्टोरेज जो कि नई टेक्नोलॉजी और अभी पिछले एक दो वर्षों से देखने को मिल रहा है, उसमें हमने करीब 28,000 करोड़ के नए प्रोजेक्ट सेंक्शन किए। ग्रीन हाइड्रोजन जो एक नई टेक्नोलॉजी है उसको भी हम लोगों ने अभी पिछले एक साल से सेंक्शन शुरू किया है। टेक्नोलॉजी पूरे देश के लिए नई टेक्नोलॉजी है, उसमें हमने करीब 8,000 करोड़ के दो बड़े प्रोजेक्ट हम लोगों ने सेंक्शन किए। ई मोबिलिटी में 7,200 करोड़, विंड टर्बाइन मैन्युफैक्चरिंग अगेन 3,200 करोड़, विंड में हमने करीब 3,500 करोड़ का सेंक्शन नए प्रोजेक्ट सेंक्शन किया, और हाइब्रिड में करीब 10,000 करोड़। ये जो मैं प्रोजेक्ट बता रहा था आपको ये लार्जली रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड है। इसके अलावा हमने थर्मल के भी प्रोजेक्ट किए हैं करीब 8,800 मेगावाट, और ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के भी नंबर हमने आप लोगों के सामने साझा किए हैं जो कि हमारी साइट पे भी आप अवेलेबल है, वो आप देख सकते हैं। सर ग्रामीण क्षेत्र में कौन सा प्रोजेक्ट है और क्या कुछ प्रॉफिट है कुछ बताना चाहेंगे? सो ग्रामीण क्षेत्र में पहले दो मुहिम चली थी, पहले गांवों का विद्युतीकरण जो कि कंप्लीट हो गया, आज देश में हर एक गांव में बिजली है। दूसरा एक दूसरी मुहिम थी जिसमें हमने बोला था, भारत सरकार ने बोला था, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने बोला था, हर घर बिजली, घर घर बिजली, और उसको सौभाग्य जो एक कार्यक्रम उसके थ्रू हम हर घर तक ले गए, और जितने बिलिंग हाउस हो थे लगभग 2.86 करोड़ जिनके घरों में बिजली नहीं थी उनके घरों तक बिजली को पहुँचाया गया। ये दोनों काम गांव में हो चुके हैं, बट गांव में हम जानते हैं कि फिर और भी नए लोग होते हैं, नए घर बनते हैं, उनके लिए भी हम अभी RDSS में भी उनके घर घर के गांव के जो रह गए कुछ छोटे छोटे मजरे टोले इस टाइप के जो रहे वहाँ पर भी विद्युत और विद्युत से रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर पहुँचाने का काम RDSS स्कीम में भी होगा। की बड़ी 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 जो प्रॉब्लम होती है गांव वाले क्षेत्र में वो होती है पानी की, सिंचाई की, तो उस तरह कोई प्रोजेक्ट अगर बताना चाहें कोई? तो काफ़ी सारे प्रदेशों में जो एग्रीकल्चर के लिए जो पम्प यूज़ होता है उसकी जो बिजली है काफ़ी स्टेट में उसमें सब्सिडी दी हुई है फ्री, तो वहाँ पर बिजली की जो खपत है उसका कोई चार्ज नहीं लगा, ऐसे काफ़ी प्रदेश हैं। कुछ प्रदेश हैं जो बहुत कम चार्ज भी लगाते हैं, सब्सिडाइज रेट, और किसान अधिकतर उन्हीं एग्रीकल्चर पम्प को यूज़ करते हैं अपने खेतों में।
सिंचाई होता है, तो मैं कह सकता हूँ कि वो सिंचाई का पानी जो पंप को कर रहा है लगभग लगभग सारे ही प्रदूषण या तो फ्री आ रहा है या तो बहुत सब्सिडाइज फ्री। देखिए देश में अब बिजली की जो व्यवस्था है काफ़ी मजबूत है, हम देख रहे हैं कभी आप जहाँ जहाँ भी रहते होंगे वहाँ पे आपने खुद देखा होगा कि बिजली की अवेलेबिलिटी काफ़ी है। जो हमारी जानकारी है वो लगभग 23.5-24 घंटे बिजली अर्बन एरिया में आ रही है और लगभग 21 घंटे के आसपास गाँव के एरिया में आ रही है, ये औसतन नंबर है। कुछ गाँव में शायद कम भी आ रही है, कुछ गाँव में 21 घंटे से ज़्यादा भी आ रही है, औसत जो है लगभग 21-21.5 घंटे की बिजली आ रही है। तो बिजली की क्षेत्र में सारे ही यूटिलिटी सारे ही देश प्रदेश के यूटिलिटी सब ने अच्छा काम किया है, उसका रिजल्ट हम आप देखते हैं कि आज बिजली की व्यवस्था बहुत सुंदर हो गई, बहुत अच्छी हो गई है, हर जगह बिजली काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, हम देख रहे हैं पूरे इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा है, उस बारे में अगर उसमें देश की जब ग्रोथ होती है तो फिर बिजली सबसे बड़ा ड्राइवर है देश की ग्रोथ होकर, और उसमें जैसे जैसे ग्रोथ आगे बढ़ेगी बिजली की डिमांड भी आएगी, तो वो हमने देखना शुरू भी किया है, बिजली की डिमांड को बढ़ने की वजह से काफ़ी नए नए बड़े बड़े संयंत्र उनको बिजली घर बोलते हैं पावर हाउस बोलते हैं, उनका निर्माण अभी तय किया गया है और काफ़ी निर्माणाधीन है चल रहे हैं उनके प्रोजेक्ट डेवलपमेंट, और ये आने वाले 2030 तक का हम लोगों ने एक प्लान बनाया है, भारत सरकार ने एक प्लान बनाया है कि 2030 तक हमारी बिजली की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए और उसमें क्या क्या टेक्नोलॉजी आनी चाहिए, तो उस सबका एक डिटेल में प्लान है जो कि अंडर करेंटली अंडर 200 गीगावाट 2030 तक लगाना ही लगाना है, 2070 तक नेट जीरो होना ही होना है, हम लोगों ने भी यही जो फंडिंग है उसके लिए हम लोग एग्रेसिवली आगे बढ़ रहे हैं और 2-2% की ग्रोथ देखिए करीबन 500% हमने ज़्यादा से इस बार, तो ये मोमेंटम जारी रहेगा आगे, और जिस तरह से रिन्यूएबल्स के नए प्रोजेक्ट्स आएंगे हमारे पास चाहे किसी भी सोर्स से आए, लेकिन हाइड्रोजन आए सोलर आए विंड आए हम लोग उसके लिए करेंगे प्रोजेक्ट्स फंडिंग, और REC कमिटेड है प्रोजेक्ट फंडने के लिए, हम लोग अच्छे रेट पर उनको फंड कर रहे हैं, मार्केट कॉम्पिटेटिव रेट्स है, तो हम लोग जो देश के लिए है उसमें पूरी तरह से इस क्षेत्र में योगदान करेंगे। टारगेट्स आपने खुद सेट किए चीज़ों के अगर बताएं तो हमने ये सोचा है कि हम रिन्यूएबल में खास तौर से आज रिन्यूएबल हमारा टोटल लोन बुक में 5% से भी कम है, बट हम इसको लगभग 30% तक लेके आएंगे, वो तभी होगा जबकि हमारा फोकस रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर आएगा, और अगर आप हमारे सेंक्शन और डिसबर्समेंट के ऊपर देखें तो हमने फोकस बनाया होगा 21,000 करोड़ हमने लास्ट ईयर किया था, उसका 1,37,000 करोड़ इस साल में किए गए, तो इससे करके हम ये मानते हैं कि हमारी 2030 में जो लोन बुक है वो करीब 3,00,000 करोड़ के आसपास तक पहुँच जाएगा। केवल करना चाहेंगे सर, आप डायरेक्टर ने सारी चीज़ें बताई दी हैं, तो इस साल में अगर हम देखें तो हमारे डिस्बर्समेंट भी और वर्षों के से बहुत ज़्यादा रही है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो 47,146 करोड़ रुपये है जो पिछले साल में 39,208 करोड़ रुपये थे और जो 20% ज़्यादा है, और टोटल इनकम भी है 47,000 और नेट इंटरेस्ट इनकम 16,167 करोड़ रुपये है, पिछले साल में 13,714 करोड़ रुपये की 18% ज़्यादा है, तो नेट प्रॉफिट इन पर ही ऑल टाइम हाई है जो आज तक अभी अचीव नहीं हुआ, 14,019 करोड़ रुपये है जो पिछले साल में सिर्फ 11,055 करोड़ रुपये था, तो 27% की बढ़ोतरी हुई है, इससे टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम वो भी 15,063 करोड़ रुपये है जो पिछले साल में 10,084 की जो कि 49% की बढ़ोतरी है, तो इसी तरह यील्ड जो है वो भी हमारी बढ़ी है और कॉस्ट ऑफ बोरिंग भी कम हुई है जिससे कि स्प्रेड और नेम भी कंपेटिवली मेंटेन रहे हैं।